نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله العظيم جو حضرات بہت پیچھے ہیں کھڑے ہیں جن کو بیٹھنے کی جگہ نہیں مل سکی ہے وہ آگے تشریف لیں کچھ کرسیاں یہاں خالی ہیں ان پر آ کر تشریف رکھیں پیچھے جو حضرات ہیں وہ تشریف لے آئیں اور دائیں بائیں جو حضرات ہیں جن کو جگہ نہیں مل سکی ہے سامنے کچھ کرسیاں خالی ہیں تشریف لے آئیں درود پاک پڑھ لیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم بھیا تھوڑی آواز بڑھا لو اس کی مائک والوں سے گزارش ہے ذرا اس کی آواز اور کھول دیں حساب سے رکھیے گا بس ہو گیا ٹھیک ایک بار درود پاک اور پڑھ لیں صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب اس میں زیادہ لپڑا نہ پڑیے ٹھیک ہے زیادہ قریب سے پھر پتہ چلے گا اللہ کا فضل ہے 31 سال ہوئے جا رہے ہیں اسی کو جھیلتے اور قریب کر لیں گے تو 21 سال میں بہت مہلک قریب نہیں رکھا جاتا ہے ایک بار اور اللہ کے محبوب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھ لیں صلی اللہ علیہ وسلم میں عرض کیا کرتا ہوں کہ اللہ کے محبوب علیہ السلام کے احسانات امت پر بے شمار ہیں اس قدر زیادہ ہیں کہ بدن میں جتنے بال ہیں سارے بالوں میں اللہ جان پنہا دے ساری جانیں باری باری مدنی آقا پہ قربان کر دیں جب بھی آپ کے احسانات کا بدلہ چک نہیں سکتا ہم کو آپ کو اپنی فکر ہے گھر والوں کی فکر ہے بچوں کی فکر ہے اور پراپرٹی بڑھانے کی فکر ہوتی ہے مکانات زیادہ ہو جائیں گاڑی ہو جائے اس کی فکر ارے بول ہوتی نہیں ہوتی زیادہ زیادہ مکانات اور کھیتیاں پراپرٹی گاڑی گھوڑا پلانا ڈھکانا یہ تمام انتظامات ہو جائیں یہ ہماری آپ کی فکر ہوتی ارے بولو بھیا ہے کہ نہیں بہت سیدھے رہنا ہر آدمی اس بارے میں چالاک ہے یہی ہے اب ہزار دو ہزار میں کہیں ایک آدمی نکلے جو بہت زیادہ خلوص للہیت رکھتا ہو ورنہ تو بھائی یہی ہر آدمی سوچتا ارے بولو بھیا پیچھے تک ہے کہ نہیں ہر آدمی کوشش میں ہے کہ ہم بہت کمال کو پہنچ جائیں بہت مالدار ہو جائیں بڑا ہمارا نام ہو جائے علاقے میں اب اللہ کیا نام ہونا اس سے کوئی بحث نہیں علاقے میں اور ہمارے جوار میں اور ضلع میں اور صوبے میں نام ہو جائے اللہ ہم تمام ایمان والوں کو سمجھ عطا فرمائے اور ایسی باتوں سے ہماری حفاظت فرمائے اللہ کے محبوب علیہ السلام پوری زندگی بے چین رہے امت کے لیے اس پر میں ایک شعر کہا کرتا ہوں کی آنکھیں رہی ہے عمر بھر آنکھیں رہی ہے عمر بھر فکر نجات میں ہی نم فکر نجات میں ہی نم آنکھیں رہی ہے عمر بھر فکر نجات میں ہی نم آقا کو میرے
कदर आका को मेरे किस कदर उम्मत से अपनी प्यार है उम्मत से अपनी प्यार है ठहरो फरिश्तो चलते हैं ठहरो फरिश्तो चलते हैं पेशे खुदा मगर अभी पेशे खुदा मगर अभी दुनिया की अदालत में जाने की बारी है आदमी होशियार आदमी किसी कानून दा आदमी को साथ रखेगा वकील को साथ ले जाएगा कि हमारा मसला सही तरीके से हल हो जाए। अरे बोलो भाई है कि नहीं दुनिया की अदालत में जाने के लिए होशियार आदमी को आदमी साथ लिया करता किसी कानून जानने वाले को वकील को साथ लिया करता और बहुतेरे वकील कुछ ही बचे होंगे वो कहते हैं ज्यादा घबराओ ना बिल्कुल मामला एक महीने में साफ हो जाएगा। तो मामला नहीं बता पा रहे कह रहे तुम्हारी जेब ही साफ हो जाएगी पचबे नहीं करेगा। अरे बोलो है कि नहीं जो कुछ पैसा वैसा बैंक बैलेंस जितना कुछ जेवर फेवर गाड़ी घोड़ा जो रखे कह देंगे कि एक महीना में साफ। अब ये नहीं मामला नहीं सारा कुछ साफ हो जाएगा वो बोल देते हैं पहले से होशियार बहुत होते हैं। अल्लाह की अदालत में जाने की बारी आई हर आदमी सोचेगा कोई अपना मिल जाए खास मिल जाए जो अल्लाह की दरबार में अल्लाह की बारगाह में सिफारिश कर दे हमारी शफात कर दे कुछ खुशामद कर दे अल्लाह से कोई नहीं मिलेगा। अरे बोलो भाई कोई नहीं मिलेगा। अल्लाह ने इरशाद फरमाया यौमा यफिरुल मर्उ मिन अखीहि व उम्मीहि व अबीहि व साहिबतिहि व बनीहि समेत दूसरे को देख के भाग लेंगे बीवी शौहर से शौहर बीवी से बेटा बेटा बाप से बाप बेटे से बहन भाई से वगैरह वगैरह सारे रिश्ते। अरे बोलो भाई कुरान की बात है हमारी तुम्हारी तो बात है नहीं कि कौन के रुश्दो हिदायत का सामान न बदला जाएगा कौन के रुश्दो हिदायत का सामान न बदला जाएगा बदले का जमाना लाख मगर बदले का जमाना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा बदले का जमाना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। तो बात किसकी भैया अरे मैंने किसकी बात बताई अल्लाह की बात बताई। अल्लाह ने इरशाद फरमाया यौमा यफिरुल मर्उ मिन अखीहि व उम्मीहि व अबीहि व साहिबतिहि व बनीहि सारे रिश्ते खत्म हो जाएंगे सब एक दूसरे से भाग लेंगे कोई काम आने वाला नहीं है। अगर कोई काम आने वाला है मैदान कयामत में तो जात है सरवर कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अरे बोलो भाई तो शेर कह रहा था मैं कि आंखें रही हैं उम्र भर फिक्रे नजात में ही नम फिक्रे नजात में ही नम सारी जिंदगी हमारे आका किसके लिए गमजदा रहे भैया। अरे किसके लिए रोए बोलो ना जरा। अब हमारी आपकी क्या जिम्मेदारी कि हर हफ्ते दांव चलाओ है ना जरा सोच समझ के बोलिएगा। इतना सुन्नतों से दूर है अगर कोई आदमी बोल दे साहब सुन्नत के मुताबिक शादी ही कर लीजिए तो आदमी बोलता है मौलाना बात तो आपकी सही है सुन्नत में फायदा बहुत है आका ने फरमाया मुअज्जम और बाबरकत वो निकाह है जो बहुत सादगी से कर लिया जाए तो आदमी जवाब देगा मौलाना आपकी बात बहुत से सुन्नत में है हदीस है सब कुछ है और आप जो कहते हो बिल्कुल सही बात है लेकिन मतलब हमारा भी इलाके में बड़ा है ऐसा आदमी समझो पूरा बनबिलार है पूरा बेवकूफ है महान लबलब आदमी है। नाम तो अल्लाह के बाद सरवर कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह। अरे हमारा तुम्हारा क्या नाम भैया
बहुत बड़ा नाम जरा सी चूक हो गई, पता चला पूरे सूबे में बदनामी फैल गई। अरे बोलो, होती नहीं। अल्लाह को जरा भी दे नहीं ली, अगर अल्लाह पर्दे को खोल देना, जो अल्लाह ने ऐबों पर पर्दा डाल रखा है उस पर्दे को अल्लाह खोल दे, पूरे लबलब हो जाएंगे, कोई हाल पूछने को तैयार। जितना नाम था उतना गड्ढे में चले गए। तो नाम वाले हैं सरवरे कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और नाम वाला वो माना जाएगा जो सच्ची गुलामी कर ले अल्लाह के महबूब की। अरे बोलो, बात समझ में आ रही? जो अल्लाह के महबूब की सच्ची गुलामी करे वो है कामयाब आदमी। इसी को किसी शायर ने कहा था 40-42 साल पहले कि चाहे मिट्टी में मिल जाए घरों बार अपना, चाहे मिट्टी में मिल जाए घरों बार अपना, आका आप हमें बस कह दे एक बार अपना, आका आप हमें बस कह दे एक बार अपना। सुन्नत की बात तो नहीं माना, 150-150 बाराती चले गए लड़की को लाने के लिए। अब लड़की वाला बोल दे भाई साहब हम गरीब आदमी, इतना बोझा बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, तो जवाब देगा ना कर पाओ तो छोड़ो, हम अलग कहीं रिश्ता देख ले। बोलेगा हम बहुत बड़े आदमी हैं, इतना बड़ा आदमी इतना कंपस था तो ये अपने पास से खिला के ले जाता, और जहाँ जा रहा है लड़की को बहू बना के लाने के लिए ना, वहाँ भी अपना इंतजाम साथ ले जाता, सबको खिलाकर ऐलान करता जो कुछ है मैं अपनी तरफ से लेके आया हूँ और अपना ही इतना कर लेते कम से कम, ज्यादा इनाम वाले थे तो। अरे बोलो, है कि नहीं? ये आदमी बड़ी बारीकी से बोलेगा अपने मेहमान से, अपने मेजबान से बोल देगा, अपने समधी जी से बोल देगा, समधी साहब हमारी खातिर न करो कोई बात नहीं, हमारे जो मेहमान आएंगे उनकी आप खातिर कर लेना। इतना बेईमान आदमी, अरे बोलो है कि नहीं? ऐसा मनहूस आदमी, अबे मेहमान आपको तो इकराम आप करो ना, उसके जिम्मे थोड़ी है मेहमान आपके इकराम को दूसरा कर ले, ऐसा नहीं है, ऐसा दुरुस्त नहीं है। ये बोलेगा भाई साहब हमारे मेहमान आएंगे एक ही बार आएंगे, उनका इकराम कर लो। अरे तो पहले से 2-2.5 लाख भिजवा दे तो पूरा इकराम कर लेता, खिला देता ना, अपना एक टका न लगे पैसा न लगे, दूसरों के जिम्मे मढ़ दिया और बोल दिया साथ साथ को ऐसा वैसा खाना ना रहे, कैसा गोश्त रहेगा भैया? अब बकरे वाला बोलते हैं, बेहतरीन बकरा जिसकी जिसका वजन 10 किलो से ऊपर न जाए 8 किलो से नीचे आना है, दरमियान वाला बेहतरीन बकरा का ऐसा हमारे आएंगे, और ऐसा न भुना भी हो सालन वाला ऐसा वाला जैसा वाला, अरे तोबा, इतनी फरमाइश कर देते हैं कि वो आदमी वैसे परेशान हो जाए। अब वो बोल दे भाई साहब हमसे नहीं हो पाएगा, हम बहुत गरीब आदमी, तो कहें भाई साहब अगर आप गरीब हो तो हम तो गरीब नहीं है, तो हम अमीर आदमी, हम इतने ही लोगों के साथ आएंगे। एक आदमी मिला का भाई साहब हमारे यहाँ 200 बाराती आने वाले, किराए पे मकान में रहा करता। तो मैंने कहा कैसे करोगे? तो उसने कहा मैंने हाँ कर लिया। भैया एक तो नंगे सर बैठे, चुप रहो भैया, इनको जरा चुप करो भैया, आराम से बैठो, कल बोलिएगा कल, आज नहीं, समझ रहे भैया? नहीं, उसने कहा कि 200 बाराती आएंगे। कहा कैसे बर्दाश्त करोगे? उसने कहा हम सबको बर्दाश्त कर लेंगे। किराए पे रहने वाले आदमी ने कहा कि 200 बारातियों को हम खिला लेंगे। तो मैंने कहा किराया तो जल्दी दे नहीं पाते, कैसे खिलाओगे? कहा मौलाना हमारे पास जुगाड़ है। तो मैंने पूछा कुछ प्लाट उलाट पड़ा है, गाड़ी वाड़ी का नहीं, वैसे जुगाड़ अलग से। मैंने पूछा वो अलग से कौन सा जुगाड़? कहा अलग से जुगाड़ ये, बहुत लोग सरकारी मुलाजमत करने वाले जो रिटायर हो जाने वाले उनके पास काफी पैसा आया करता, उसमें सूद वाला भी लगकर आया करता, काफी बोनस मिलता है ना, 60-70 लाख 80 लाख 50 लाख जैसी नौकरी वैसा बोनस, तो उसमें कुछ सूद वाला पैसा पड़ता है ना। तो उसने कहा कई लोगों से जाकर मैंने खुशामद किया, तुम्हारा सूद वाला पैसा ब्याज वाला हराम वाला है ना, वही हमको दे दो, ये पैसा हराम है, जो आएंगे वो भी हराम में खाएंगे। बिल्कुल पक्की बात बता रहा हूँ आपको। वो आदमी इंतजाम करके बैठ गया, तो उसने 2.25 लाख रुपया वसूल कर लिया। कितने भैया? बाराती जाने वाले 200 रुपया कितना वसूला उसने? 2.25 लाख। कहा चाहे ये 200 आए चाहे 400 आए, हमने इंतजाम कर लिया, यानी हराम वाला पैसा हराम खाने वालों को सब।
और बारात वाले सोचते हैं कि हम बिल्कुल नवाब आसिफ-उद-दौला लखनऊ वाले के खानदान आ गए, बिल्कुल आईठे जा रहे हैं बिल्कुल अपने आप में। अरे बोलो भाई कि नहीं, प्रेस पर प्रेस और एक आदमी देखा मैंने, वो बाल इधर उधर कर रहा था तो मैंने सोचा कोई बीमारी होगी। कछुआ होता है ना जो तालाब में बड़ा वाला कछुआ, जानते हैं ना, अब हम यहाँ बोली तो जानते ना कछुआ। अच्छा हाँ, तो कछुआ जैसा बाल रखे हुए वो दाएं बाएं झिड़क रहा था, तो मैंने कहा, पूछा भाई निकाह पढ़ाने गया था वो बैठा हुआ था बीच में, तो मैंने कहा क्या इसको कोई बीमारी है लखनऊ की बात में, तो कहा क्यों, तो मैंने कहा बार बार झटके ले रहा है, क्या कोई दिक्कत हो गई सर में, तो डॉक्टर मजहर हुसैन जो दुनिया लेवल के डॉक्टर है लखनऊ में, डॉक्टर मजहर हुसैन साहब, तो मैंने कहा उनको दिखा लें, तो कहा नहीं नहीं मौलाना बीमारी कोई नहीं है, इसने बाल ही ऐसे रख रखे जिनको बार बार झटका देना पड़ता है, ये बालों वाली दिक्कत। तोबा है यार, ऐसा पहुंचे और जब खाने के लिए पहुंचे तो भैया बुरा ना मानो तो और बता दें बात, आपने गिद्ध देखा है कभी, तो अब वो हैने गायब हो गए। हमारा बचपना था 40-42 साल पहले तो गिद्ध बहुत दिखते थे, जब कोई जानवर मर जाता तो बड़ी बड़ी गर्दन वाले ऊपर मंडराया करते थे सैकड़ों की तादाद में उतर कर उसी को, उससे ज्यादा तेज दौड़ते हैं थोड़ा यहां से थोड़ा वहां, तोबा है अल्लाह, जुट पड़े मुसीबत पैदा कर दी। अच्छा बताओ इस खाने से जिस लड़की के बाप क्या गए हैं क्या खुश हो रहा है कि ना खुश, आप बता दो जरा। वो सोच रहा कि कल है जाए सबको दस्त आ जाए बीमार हो जाए तो अच्छा, इतना चढ़े पड़े हैं वो बेचारा वैसा ना। अल्लाह हम ईमान वालों पर रहे फरमाए, ऐसा ना करें दोस्तों कि बिगड़ जाए सारा जमाना तो क्या गम, बिगड़ जाए सारा जमाना तो क्या गम, तेरे रूठने से न होगा गुजारा। तय करो हम अल्लाह के हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत पर अमल, और खासकर शादी में इसका ख्याल रखेंगे, किसी लड़की वाले पर बोझ, अरे बोलो भैया बोझ नहीं बनिएगा, अगर बोझ बनिएगा आप जुगाड़ से ले आ रहे हो उसके यहाँ से सामान तो समझ जाओ मुश्किल खड़ी हो जाएगी। जुगाड़ ओ भैया हाफी जी न सुन पाओ तो उधर चले जाओ लेकिन यहाँ न बोलो, और चुप रहने के 200 रुपया अलग से ले जाओ, खाली चुप बैठो बस। एक औरत आई हमारे घर में तावीज़ के लिए, हमारी बीवी से कहा कि मौलाना से कहो जरा तावीज़ बना दें, हम कोई आमिल वामिल नहीं है, मतलब आमिल समझो अगर आपने सब झूठा को नहीं देखा हो एक आमिल पकड़ लो समझो सबकी कसर पूरी कर देगा, कोई भैया खफा ना हो जाए। ऐसे ही फेंका करते 18 जिन्नात हमारे पास 20 जिन्नात इनका, अब है अब जब इतने मालदार थे तो जितना तफीना था निकाल के घर में रख लेते हैं, फटीचर बने वो भैया बुरा ना मानिएगा बुरा ना मानेगा तो फटीचरे बने घूमते हैं बेचारे। तो औरत आई हमारी बीवी से कहा कि मौलाना से कहो जरा सा कोई तावीज़ बना दें, तो कहा किस चीज़ की तावीज़, तो कहा वो जब तक झगड़ा हुआ करता है, तो कहा उसमें क्या तावीज़ बन जाएगी, तो मैंने एक तावीज़ लिखी उस पर टेप चढ़ाया, मैंने कहा उस आने वाली औरत से कह देना उसको दे देना और उसी ये बता देना जैसे शौहर खफा होने लगे फौरन तावीज़ दांत के नीचे दबा लें, जैसे बोले फौरन पहला काम यही करें कि तावीज दांत के नीचे दबा लें, अब जिस दिन से वो मामला जैसे खड़ा होता फौरन वो तावीज मुंह के अंदर, अब जब बोलबे नहीं करेंगे तो झगड़ा कहां से होगा। एक हफ्ते के बाद आई बीवी का शुक्र अदा, कहा कि आपने बड़ा एहसान किया जब से आपने मौलाना से तावीज लिखवा के दिया ना कोई झगड़ा नहीं हुआ, कहा तरीका क्या था, कहा जैसे बोलने चलते थे फौरन तावीज। तो भैया तावीज न लेवाओ ऐसे बैठो आराम से दरूद पाक पढ़ रहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अर्ज कर रहा था अल्लाह के हबीब अलैहि सलाम सारी जिंदगी बेचैन रहे उम्मत के लिए, किसके लिए भैया, तय करो हम यही करेंगे किसी लड़की के माँ बाप को उस पर ज्यादती नहीं करेंगे, उसको नाराज नहीं करेंगे, उस पर दबाव नहीं डालेंगे। अरे तय करेंगे भैया, जितने सादगी से लाओगे उतने ही अल्लाह बरकत अता फरमाएगा। एक आदमी कहने लगा भाई साहब हमने कहीं शादी कर ली 7 लाख का सौदा हो गया, तो
उन्होंने कहा उस सौदे को आप कैंसिल कर दीजिए, वापस कर दीजिए। अब लड़की के बाप से बता दो कि हम सिर्फ 5 लोग आएंगे मस्जिद में, असर के बाद निकाह कर लेंगे और आपकी लड़की को रुखसत कर लाएंगे। तो कहा इसे कैसे हो जाएगा? मैंने कहा ऐसे हो जाएगा कि मुकम्मल अगर इत्तिबाए नबी है, मुकम्मल अगर इत्तिबाए नबी है, खुदा की कसम वो बशर जन्नती है, खुदा की कसम वो बशर जन्नती है। तो उसने ऐसे किया, 7 लाख को उसने कैंसिल कर दिया और लड़की के बाप से कहा कि हम 5 लोग आएंगे, असर के बाद मस्जिद में निकाह करेंगे। नमाजी भी पाक रहा करते, मस्जिद तो अल्लाह का घर हुआ ही करता, जब नमाज के बाद नमाजियों की मौजूदगी में निकाह होगा, बरकत तो इसमें होगी। निकाह करके अपनी बीवी को अपने घर ले आया, 5 ही लोग, असर के बाद निकाह हो गया। उसके कुछ दिनों के बाद एक साहब ने कहा भाई मेरी बहुत सख्त जरूरत है, मेरी जमीन बेचवा दो, 7,000 स्क्वायर फीट जमीन है, वो जमीन मेरी बेचवा दो। कहा ठीक, कहा तुमको 2% मिलेगा, तो ये जायज है, फुकहा ने जायज करार दिया, उलमा ने जायज बताया है। कोई कहते हमारा सौदा बेचवा दो, कह दो भाई हम 100 में 2 रुपया आपसे लेंगे, आप मेहनत कम करो ज्यादा करो, कुछ तो चलने पड़ता, जरूरी कि बहुत मेहनत कर ले। एक जज कलम चलाता तो 1 लाख लेता, एक मजदूर पूरा दिन काम करता तो 400 पाया करता। मेहनत दोनों की वो अपनी अकल और हुनर कर लेता है। अरे बोलो है कि नहीं? उसने कहा तुमको हम 2% देंगे, यानी हर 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 100 रुपये पर तुमको हम 2 रुपया दिया करेंगे। बात तय हो गई। जब वो जमीन बिके तो सीधे उसको 14 लाख मिले बेचवाने के। कितने मिले भैया? अरे एको महीना नहीं गुजरा, सीधे 14 लाख मिले। आया मिठाई का डिब्बा लेकर हजरत कबूल को, मैंने कहा खैरियत तो क्या हुआ भाई, शादी तो 1 महीना पीछे हुई थी, तुम अब ये ले क्या? कहा मौलाना शादी वाला नहीं है ये, हमको जो आमदनी हुई है, जो पैसा मिला है उसका है ये। मैंने कहा इतना 14 लाख कहा? कहा जब आपने कहा तो मैंने 7 लाख कैंसिल कर दिया कि लड़की के माँ बाप से हम इतना पैसा नहीं लेंगे, सादगी से निकाह करेंगे, मस्जिद में निकाह करके ऐसे ले आएंगे। दरुद पाक पढ़े शेद याद आ रहा है कि करो मेहरबानी तुम अहले जमी पर, करो मेहरबानी तुम अहले जमी पर, खुदा मेहरबान होगा हर शे बरी पर, खुदा मेहरबान होगा हर शे बरी पर। उससे ज्यादा मेहरबानी का हकदार कौन है जो 20-22 साल लड़की की परवरिश करके पाल करके खिला पिला के खुद बाप भूखा सो गया, माँ भूखी सो गई, और एक ही जोड़े पर दो दो ईदें कर ली है, लेकिन बच्चियों के लिए हर साल जोड़ा बनवाया, साल में 2 बार बनवाया और उसकी चाहत की चीजें खिलाई है और अपने आप कुर्बानी दे दी है, उससे ज्यादा एहसान कौन कर देगा? उसके बाद पैसा मांगते हैं, गाड़ी मांगते हैं, जायज नहीं है। अगर ऐसा करेंगे तो अल्लाह उससे बरकत छीन लेगा, पूरी जिंदगी परेशानी में गुजर जाएगी। एक दिन की खुशी और एक दिन में लूट लेना, सारी जिंदगी बेचैन रहना पड़ेगा, नुकसान ज्यादा होता है, घाटा ज्यादा होता है, नफा एक दिन का दिखा पूरी जिंदगी का घाटा नजर आएगा। तय करो हम सुन्नतों पर ही अमल, और बोलो करेंगे इंशाल्लाह। तो उसने कहा 1 महीना नहीं गुजरा मुझे 14 लाख मिल गए, छोड़ा कितना भैया 7, और मिला कितना? जो भी करेगा अल्लाह उसकी मदद करेगा, जो भी करेगा अल्लाह उसकी मदद। अल्लाह के पास रास्ते बहुत है, सबब गिन पाओगे अल्लाह के, अल्लाह तो मुसब्बिबुल असबाब है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम सारी जिंदगी बेचैन रहे उम्मत के लिए। अरे बोलो रहे कि नहीं रहे? तो शेर कह रहा था कि आंखें रही है उम्र भर फिक्र नजात में ही नम, फिक्र नजात में ही नम, आका को मेरे किस कदर, आका को मेरे किस कदर, उम्मत से अपनी प्यार है, उम्मत से अपनी प्यार है, एक
दिन अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम को हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने देखा, अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम खुश नजर आए, चेहरा अनवर खिला हुआ है। अल्लाह के हबीब हंसते नहीं थे, जब आप मुस्कुराते थे तो चेहरे अनवर खिलता था। आजकल हमारी आपकी आदत है बहुत ठट्ठा मार के हंसते, नहीं, आका अलैहिस्सलाम तबस्सुम फरमाते थे, मुस्कुराहट हुआ करती थी, आप खिलखिला के नहीं हंसते थे। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला ने देखा अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम बहुत ज्यादा खुश नजर आए। पूछा, अल्लाह के हबीब आप बहुत खुश हैं? आका ने फरमाया हाँ। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, ए नबी इतना दूंगा कि आप राजी हो जाओगे, जब तक मेरा एक एक उम्मती जहन्नम से निकलकर जन्नत ना चला जाए तब तक मुझे पूरी खुशी हासिल। अल्लाह से तो हम हर वक्त राजी हैं, लेकिन मुझे पूरी खुशी मिल जाए उस वक्त ये मिलेगी जब हमारे सारे उम्मती, अरे बोलो बोलो, तो हमारे आका तो हमारे आपके लिए सारी जिंदगी बेचैन रहे, रोए गमजदा रहे। बोलो क्या हक बनता है हमारा आपका? अरे बोल दो पीछे तक। हमारा आपका हक ये बनता है कि हम भी अल्लाह के महबूब की सुन्नतों को अपनाने में कोई कसर न छोड़े। अगर कोई हम पर लान तान करे तो उसकी भी परवाह, कि बिगड़ जाए सारा जमाना तो क्या हम तेरे रूठने से न होगा गुजारा, तेरे रूठने से न होगा गुजारा। तो अर्ज कर रहा था कि हर आदमी जब दुनिया की अदालत में जाने की बारी आती है तो किसी होशियार आदमी को अपने साथ रखता है। कानून का आदमी मिल जाए, कोई नेता मिल जाए, और नेतो लोग कई किस्म के होते हो भैया। अरे भैया सामने तीनों हजरत, भैया इधर एक ही तरफ अपना काम करो, हम तो इससे बहुत परेशान है, बहुत जगह कह चुके लेकिन कह कह के थक गए, आधे तो बूढ़े हो गए कहते कहते, लेकिन अब पीछा नहीं छोड़ रहा है, यही जो सब चल रहा है ना, इससे पीछे नहीं, हम इससे बहुत परेशान है। और अब बहुतेरी जगहों में पूछ लेते अगर ये है तो हम तारीफ ही नहीं देते हैं, हम इतना ज्यादा परेशान है इससे। हम ऐसे सादे आदमी कि हमारे पास ये मोबाइल है, ये है, और इससे बड़ा हम नाम तो लिख नहीं पाते, तो ये काम कौन करेगा, तो इससे हम परेशान बहुत ज्यादा है, लेकिन ये पीछा कहीं से छूट नहीं पा रहा है। अब क्या छूटेगा, अब कितना बचे है, अब कितना बचे है। और सच बता दूं कि जितना मोबाइल ने नुकसान पहुंचाया उतना नुकसान नासूर ने नहीं पहुंचाया। जितनी तलाकें होती हैं, जितने खुराफात होते हैं, न जाने कितने लोग जिना में मुलविस होते होते दुनिया से चले गए। आंखों से गैर महरूम को देखने से आंख की जिना का गुनाह पड़ता है। मोबाइल पे जो फोटो तस्वीरें नंगी नंगी औरतों की आती हैं, इनके देखने पर भी आंख की जिना का गुनाह पड़ता है। न जाने कितने देखते देखते रास्ते में एक्सीडेंट हो गया, दुनिया से चले गए। न जाने कितने कंबल के नीचे देखते देखते रात गुजरी, इसी में दम टूट गया। न जाने कितने चादर के नीचे ऐसे ही चले गए, अल्लाह की बारगाह में जिनाकार बनकर हाजिर हुए। आका ने फरमा आंख की जिना का गुनाह पड़ेगा। गैर महरीम को देखा है, उनकी तस्वीरों और फोटोओं को देखने पर भी गुनाह उससे डबल है, कम नहीं है। औरतें जा रही हो, अगर आप देखोगे तो नजर घुमाना पड़ेगा कि कोई तुमको देख ले थूकेगा, इसलिए शर्म के मारे नजर घुमाओगे। लेकिन मोबाइल पे अकेले जुटे पड़ो दो दो तीन तीन घंटे लोग, वहां से नजर कैसे घूमेंगे। अल्लाह हम ईमान वालों की हिफाजत, बड़ी तबाही है दोस्तों, मोबाइल ने न जाने कितना तबाह कर दिया, हर वक्त ये लगा है बिल्कुल दुश्मन की तरह। अल्लाह हम तमाम ईमान वालों की इससे हिफाजत फरमाने। एक बात तो याद रखिएगा, नौजवानों को मोबाइल न दीजिएगा। एक साहब कहने लगे मैं क्या करूं, अधिकारी साहब थे, तो मैंने कहा ऐसा करो ईशा के बाद सारे मोबाइल जमा करवा लो और सुबह फजर के बाद फिर वापस किया करो। अब वो ऐसा करने लगे तब जाके बचे, वरना वैसे बेकार हुए जा रहे थे। खुदा उनके कुद्दूस हम ईमान वालों को समझ अता फरमाए। तो अर्ज कर रहा था अल्लाह की अदालत में जाने की बारी आएगी। अब आदमी सोचेगा कोई अपना मिल जाए, वहां अपना कौन होगा, सिर्फ अपना कोई होगा तो वो जात है सरवरे कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। फरिश्ते पकड़ेंगे चलो अल्लाह की अदालत में हिसाब के लिए। तो शेर जो मैंने शुरू किया था वो देखिएगा, कि ठहरो फरिश्तो चलते हैं, ठहरो फरिश्तो चलते हैं पेशे खुदा मगर अभी,
पेशे खुदा मगर भी ठहरो फरिश तो चलते हैं पेशे खुदा मगर भी मुझको शफी हश्र की मुझको शफी हश्र की आमद का इंतजार है आमद का इंतजार है मुझको शफी लायक सद एहतराम हजरात उलमाए इकराम मुअज्जर सामईन निजाम वो पर्दा